तुमको देखता हूं तो शौकत की गलती गलती नहीं लगती। तुम पर तो कोई भी मर्द अपनी हजार जान फिदा कर सकता है। तुम चीज ही ऐसी हो मर्द अपनी औरत के माजी को कभी भूल क्यों नहीं सकता जबकि औरत उसी मर्द के माजी और हाल समेत ना ही उसको सिर्फ कबूल करती है बल्कि उसके मुस्तकबिल में आने वाली सारी फिक्रें भी अपने जिम्मे ले लेती है। लगता है तुम्हें मेरी बात बुरी लग गई। मैं तो तुम्हारे हुस्न की तारीफ कर रहा था। शौकत का जिक्र तो ऐसे ही खाम खा आ गया बीच में। मैं भी क्या करूं जब भी तुम्हें देखता हूं उस कमबख्त शौकत की शक्ल मेरी आंखों के सामने आ जाती है। आपका कसूर नहीं है। मोहब्बत में पाई हुई औरत और किसी जिरगे में छीनी हुई औरत के दर्जे में बहुत फर्क होता है। छीनी हुई औरत को मर्द अपने घर की इज्जत कभी तस्लीम नहीं करता। तुमको तो वाकई मेरी बात बुरी लगी है। मर्द का दिल चाहे कितना ही बड़ा हो अगर रकीब को बुलाने में वक्त तो लगता है ना। तुम्हें अगर इतना ही बुरा लगा है तो आइंदा शौकत का नाम नहीं लूंगा तुम्हारे सामने। निकाह हो गया है मेरा आपसे। शौकत मेरा माजी था। उसका नाम लेकर बार बार आप उसको मेरे हाल में लाकर खड़ा ना करें। औरत बागी हो जाए हांसी का फंदा भी उसे फूलों का हार लगने लगता है। मौत से डर नहीं लगता। और आप जैसे मर्दों का तो सारा निजाम ही खौफ पे चलता है। खौफ खत्म तो हुकूमत खत्म। मेरी तवक्को से कहीं बढ़कर हो तुम। मैं तो तुम्हें आम सी औरतों की तरह समझता था जो हर वक्त सिसकियां लेती हैं आहें भरती हैं बद्दुआएं देती हैं। लेकिन तुम जैसे जैसे मेरे सामने खुलती जा रही हो मजीद खिलती जा रही हो। तुम्हारे रंग और भी निखरते जा रहे हैं मेरे सामने।